हेलो फ्रेंड्स, और मैं करने जा रहा हूँ इसकी अनबॉक्सिंग। आर्टिस BT90। चलो इसको खोलते हैं। पहले इसे मैं पहले यूज़ कर चुका हूँ, इसलिए आप लोगों को दिखा रहा हूँ। पहले ये अमेजोन वाला बॉक्स है, इसके अंदर एक और बॉक्स निकलेगा। इसके ऊपर बिल वगैरह है, इंटर सिक्योरिटी के लिए बताया गया है। मेरा बिल इसका अमेजोन वाले में साइट का। चलो ये खोलते हैं। इसके अंदर एक और बॉक्स निकला है, देख रहे हो आप लोग। मेरा बॉक्स अमेजोन वाला ये है, इसका पर्सनल बॉक्स। आर्टिस BT90 ब्लूटूथ स्पीकर, और इसमें FM रेडियो और मोबाइल से भी कनेक्ट होता है। ये USB से भी कनेक्ट होता है, और जैसे अपने SD कार्ड से भी जा सकते हो। ठीक है, और इसमें कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल तीनों से कनेक्टिविटी है इसकी। ये देखो, अगर ये इसका है, और इसमें इसके फीचर्स दिखाए गए हैं सभी। ये देखिए, तो चलो अब इसको फिर खोलते हैं लोग। ये खुल गया। इसके साथ में लाया है मैं ये, इसमें है ऑक्सकेबल का सपोर्ट है। ये ऑक्सकेबल है, ये इसकी ऑक्सकेबल है। और एक ये है USB चार्जिंग पोर्ट केबल, ये चार्जिंग केबल है। इसे आप अपने ऑर्डर पर मिला के चार्ज कर सकते हैं इसे। और इसके अंदर अब तो कुछ नहीं है, अब है मेन चीज, आर्टिस BT90 स्पीकर ब्लूटूथ वायरलेस। निकालते हैं, ये देखिए, ये देख ले, ये आ गया आर्टिस BT90। इन्हें सबको साइड में कर देते हैं। और इसके अंदर अभी और कुछ भी है। इसके अंदर है यूज़र मैनुअल बुक। यूज़र मैनुअल बुक है ये, इसमें आपको सभी इसके तरीके बताए जाएंगे, कैसे यूज़ होगा, कैसे कहाँ से क्या होगा, इसके साइज़ के बारे में, इसके क्वालिटी के बारे में सब कुछ इसमें है। इसे आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, और इसमें है एक वारंटी कार्ड भी, 1 ईयर वारंटी कार्ड है ये 1 ईयर वारंटी कार्ड है, ये इसके साथ मिलता है। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप इसे सीधा स्टोर, उसके वहाँ जाके स्टोर पे या सेंटर पे वहाँ से करा सकते हैं सही, स्पीकर ले जाकर ही। ठीक है, चलो अब स्पीकर की बात करते हैं। स्पीकर पे आते हैं आप। स्पीकर ये है आपका, देखिए इसे चारों तरफ से। इसके साथ ये भी मिलेगा एक पकड़ने के लिए। ये स्पीकर को ये इसके कोड वगैरह है सभी इधर। ये की है, देख रहे हो आपको, ये इसकी की, ये की वगैरह है, प्लस माइनस एंड म्यूट एंड FM रेडियो, ऑक्स केबल, चार्जिंग पोर्ट, USB पोर्ट, SD कार्ड एंड ऑन ऑफ बटन। The Bluetooth device is ready to pair. इसे ऑन करेंगे तो ऐसे ऑन हो जाएगा, ये ब्लू लाइट पे लग जाएगा। और इसका स्पीकर इधर भी है, इधर छोटे स्पीकर हैं दो। मैन स्पीकर ये है इस तरफ, ये वाला मैन स्पीकर है इसका। और इसमें आप बेल्ट भी लगा सकते हैं ऊपर पकड़ने के लिए, टांगने के लिए अपने।
साथ कैरी करने के लिए। तो फिर हम आते हैं, इसकी क्वालिटी भी अच्छी है, अच्छी फाइबर से बना है और इसे मैंने यूज़ भी किया है। इसे यूज़ करने के बाद ही हम आपको इसका अनबॉक्सिंग दिखा रहे हैं। और चलो इसकी अब आवाज़ पे आते हैं। Bluetooth device is connected successfully. कनेक्ट करके आपकी आवाज़ सुना, इसकी आवाज़ सुनाते हैं। नहीं बोल दो ना जरा दिल में जो है छिपा, मैं किसी से कहूँगा नहीं। बोल दो ना जरा दिल में जो है छिपा, मैं किसी से कहूँगा नहीं। देखिए आप लोगों ने इसकी आवाज़ बहुत ही बेहतर है, बहुत ही बेस्ट है, सबसे खतरनाक आवाज़ है इसकी। मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये। और अगर आप लोग ये लेना चाहते हैं, Bluetooth device is ready to pair. अगर आप लोग ये लेना चाहते हैं तो ये ले सकते हैं। इसकी क्वालिटी भी अच्छी है और स्पीकर भी अच्छी है और कनेक्टिविटी भी इसकी बहुत फास्ट है और ज़्यादा रेंज भी इसकी अच्छी है, ज़्यादा दूर तक कैच कर सकता है ये। और बाकी चीज़ें आप जब से लेंगे तो मैनुअल में आप पढ़ सकते हैं इसको। हमारे हिसाब से तो ये सही है, बहुत अच्छा है। मैंने भी लिया है, ऐसे यूज़ किया है तो बहुत अच्छा है रिस्पॉन्स है इसका। और जब आप इसे लें तो हम आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे इसका, वहाँ से आप इसे ले सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स एंड बाय, and subscribe my channel and like this video. Okay, bye.